सो है गाइस, वेलकम टू अनदर ब्लॉग। आई होप आप सब बढ़िया होंगे। आप लोगों को हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आप लोग आई होप आप सब बढ़िया होंगे। आपका भाई एक न्यू वीडियो लेके आ चुका आप लोगों के लिए बहुत दिनों के बाद। और आज अपन आए हुए राजगीर घूमने के लिए, उसी के लिए आप लोगों के लिए वीडियो बनाने के लिए। और राजगीर का आप लोगों को सीन दिखाऊंगा, यहाँ के कैसे नज़ारे। अभी तो पहली बार मैं फर्स्ट टाइम विजिट कर रहा हूँ यहाँ पे। और आप लोग उधर पे देख सकते कितनी क्राउड है। वो जो पीछे भी दिख रही है सब टिकट काटने के लिए क्राउड है। यहाँ पे टिकट की लिमिट 800 टिकट मिलती है, उससे ज़्यादा नहीं मिल पाती। तो यहाँ पे तो पहले ही ऑनलाइन कितने लोग बुक करते हैं हम लोग को पता ही नहीं था, तो ऑनलाइन बुक नहीं कर पाए। तो अभी रॉक अली भाई को लाइन में लगा के अभी इधर पे थोड़ा शूट कर ले अपन। आप लोग देख सकते हैं। और किधर भी नज़ारा देखना, अभी देख सकते पीछे पहाड़ बहुत सारी, खाली पहाड़ी इधर पे मिलेगी। और अंदर में जू भी है, सफारी जू, ये राजगीर। सो है गाइस, अभी अपन की एंट्री हो चुकी है भाई। बहुत मुश्किल से अभी एंट्री मिली अपन को। और अभी कुछ सीन में शॉट आप लोगों को ले लिया हूँ। और आप लोग देख सकते हैं प्लेस चारों तरफ क्या बनी हुई है, अनेक चीज़ आप लोग। तो है गाइस, अपन अभी कुछ इस तरह की लोकेशन पे पहुंच चुके हैं। अभी ये जू के थोड़ा साइड में है और जू के अंदर अभी अपन जाने वाले हैं। और उसके बाद अपन की एंट्री होगी और वहां से, और उसके बाद आप लोगों को नज़ारा दिखलाता हूँ। आप लोग देख सकते हैं कितना मस्त लग रहा है पीछे। और अभी जाने वाले हैं आगे, देखता हूँ। सो गाइस, आप लोग देख सकते हैं अभी अपने वो बच्चे वाले झूला पे झूल रहे हैं हम और रॉक अली भाई। और अभी यहीं पे एंजॉय कर रहे हैं। अब लोगों को अंदर जाने की एंट्री नहीं मिल रही है, तो क्या कर सकते हैं। अब ग्लास वाले पे तो जा नहीं सकते, अभी इधर ही एंजॉय करेंगे, उसके बाद निकल देंगे अपन। गाइस, अपन अभी म्यूजियम में आ चुके हैं और आप लोगों को म्यूजियम का शॉट दिखाता हूँ कैसा लगता है। अभी म्यूजियम के बारे में बताता हूँ। और बहुत सारे यहाँ जानवर की म्यूजियम बनी हुई है और वो सब आप लोगों को विजिट करवाने वाला हूँ। आप लोग वीडियो बन रहे हैं और जो लोग पहली बार चैनल पर आ रहे हैं सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना। कोई वीडियो कोई पार्ट अच्छा लगे तो कमेंट करके जरूर बताना। और आप लोग चलो देखते हैं, आप लोगों को दिखलाता हूँ कैसे लग रहे हैं। तो यहाँ पे कितने जानवर, हिरन और सब भी जानवर है यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग। और हर तरह के जानवर है यहाँ पे और उनकी सब चित्र बना के ताकि वहाँ नाम भी लिखी है सबकी। और यहाँ चल रही चीज़ें आप लोग देख सकते हैं। और यहाँ पे बाघ की ये है और ये भी देख सकते हैं आप लोग। और के जो देख सकते क्या मस्त लग रहा है, ये भी बाघ है। और ये सब जानवर सब रियल में भी यहाँ है। और जू सफारी में अपन को जाना पड़ेगा उसके बाद, और उसका टिकट अभी लिए नहीं है। और देख सकते हैं आप शेर तो शो गाइस, देख सकते कितनी मस्त लग रहे हैं आके। और ये कुछ पुतले शो गाइस आप लोग देख सकते हैं। पहले आदिमानव कैसे थे, फिर ऐसे बने आदिमानव, और फिर ऐसे हुए, और फिर कुछ ऐसे हुए, और उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पे। और फिर ऐसे बने कुछ आदिमानव, कुछ ऐसे लुक पे आए, और ऐसे बन के फिर ऐसे हुए आदिमानव लोग। और उसके बाद ये आदमी के रूप में जो अभी हम लोग डेट फिलहाल अभी चल रहे थे हम लोग, कि सब लोग ऐसे ही पैदा हो रहे थे। और आप लोगों को देख लिए कैसे लोग पहले थे। और यहाँ का अभी पेंटिंग दिखलाता हूँ आप लोगों को, मज़ेदार बहुत मस्त है। सोएगा आज देख सकते हैं आप लोग, पेंटिंग क्या बवाल लग रही है भाई, बहुत मस्त पेंटिंग है आप लोग। सो
गाइस देख सकते हैं हम लोग का झुंड है। ऐसे क्या बोलते हैं मेरे को पता नहीं, आप लोग कमेंट करके जरूर से बताना। और देखने में तो बहुत मस्त लग रही है, आप लोग देख के लगता नहीं हो कि वो पेंटिंग है, बहुत मस्त पेंटिंग है जिसने बनाया। और यहाँ पे देख सकते हैं ये क्या है, मेरे को पेड़ पौधे की बनी हुई तस्वीरें हैं। और ये देख सकते वीडियो चल रही है यहाँ पे, आप लोग देख सकते कैसे लग रही है कमेंट करके जोर से बताना। और ये होगा देख सकते हैं यहाँ पे पेड़ पौधे लगाए जा रहे हैं, पुलिस साहब है। और ये सब रियल में नहीं है, पेंटिंग है, पहले की वही तस्वीरें निकाल के पेंटिंग में दर्शाया गया है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि शेर को जख्मी हुई है और डॉक्टर साहब लोग इलाज कर रहे हैं और पुलिस लोग तैनात है वहाँ पे कि कोई दुर्घटना नहीं हो सके। और आप लोग देख सकते हैं लगता होगा एकदम रियल में है। और गाइस ये सब म्यूजियम में है रखी हुई। ये तस्वीर देख सकते हैं आप लोग, बहुत मस्त सी लग रही है। और ये छोटे छोटे बंदर को देख सकते हैं आप लोग। और ये हाथी, खूंखार हाथी, और ये हिरन, ये पेंटिंग है एकदम एक नंबर। सो गाइस देख सकते हैं आप लोग शेर को क्या लग रही है धांसू लोग। और आप लोगों को ये वीडियो में लगता हो कि एकदम रियल है, मगर ये रियल नहीं है, पेंटिंग में है। और शेर को देख सकते हैं क्या कर रहे हैं, भागे भागे। तो गाइस देख सकते हैं यहाँ पे बंदर लोगों को बंदर की पेंटिंग बनाई गई है, क्या खूबसूरत। यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग ये 3D लगी हुई है, एकदम लग रही है कि रियल में पंछी उड़ रहे हैं यहाँ पे। और आप लोग नज़ारा देखें यहाँ का हम 3D, और ज़मीन में भी देखेंगे आप लोग तो दम लगे कि 3D पूरा चल रहे उड़ रहे पक्षी। और ये सब लाइटिंग का कमाल है, देख सकते हैं सब जगह लाइटिंग लगी थी, उसी की वजह से लग रही है पर्दे पे। अपन अभी जाने वाले थिएटर में, और थिएटर में जीव जंतु के बारे में और समुंदर के बारे में बताया जाएगा। और वो लोग, और अभी एंट्री तो नहीं हो रही है, 10 मिनट बाद होगी। और आप लोगों को वो सब शॉर्ट दिखाऊंगा, आप लोग बस वीडियो में मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आज अपन अभी थिएटर में घुस चुके हैं, अभी जाने वाले शो देखने के लिए। थिएटर का 10 मिनट का शो है, और आप लोगों को तो 10 मिनट का वीडियो तो मैं डाल नहीं सकता, आप लोग कुछ थोड़ा एंजॉय करना, थोड़ा शॉर्ट डालूंगा, ज़्यादा नहीं लंबा। करीब 22,000 बार सांस लेते हैं। कभी गिना नहीं ना। और क्या ये भी कि आपकी अगली सांस के लिए जरूरी ऑक्सीजन का मिलना इस बात पर निर्भर है कि आपसे मीलों दूर किसी समुद्र में एक बड़ी सी शार्क मछली एक छोटी सी मछली को खा पाएगी या नहीं। क्यों यकीन नहीं? ये देखो मिस्टर ऊदबिलाव, कितने मजे ले रहा है। देखा इसे, अपने चेहरे की पोजीशन ऐसे बदल रहा है जैसे किसी स्पा में स्टीम ले रहा हो। और वो चली मैडम वेल इठलाते हुए सनबाथ लेने।